we have seen there are two different types of epithelium, as the simple epithelium and the compound epithelium. Simple epithelium means single layer and compound means many layer. In simple epithelium, we have seen squamous epithelium. Then we have seen the cuboidal epithelium. Next, tall cells called as columnar epithelium with the microvilli. Then ciliated epithelium, again they are tall but with cilia on the free surface. Next, we have seen the glandular epithelium. Glandular epithelium, I have taught you that the shape can be any. They can be squamous, they can be cuboidal, they can be columnar, or they can be ciliated. The speciality of the glandular epithelium is such that when one of the cell is modified for secreting something, when one cell is modified, it is called as unicellular gland. Okay? It is called as unicellular gland, and that one particular cell is called as the goblet cell. There can be many cells which are modified called as a multicellular. Okay? An example can be the salivary gland or the sweat gland. Okay? Next, based upon the type of secretion where they are secreting, they can be exocrine or they can be endocrine. Exocrine gland are those gland which are secreting their secretion directly into the pouch. So they are called as the pouch glands or the duct glands. Okay. Example is the salivary gland, earwax, oil, milk, digestive enzymes. Whereas the endocrine glands are called as a ductless gland because they are secreting their secretion directly into the blood stream. And their secretion are in the form of hormones. Okay. So this much we have already learned in the last class. Yes. Okay. I will just share the textbook with you all. I've told you, I've given a homework for you all. I've told you to write down all the things in the four, this thing. Have you all written that? So, yes. Hai? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. So I want all of you to on your video and show me, beta. Let me see whether you have written nicely and properly. Okay. Manali, Nikita, I can see Manali, Darshana, Shreya, Sharon, Sakshi. फिर आपने ciliated देखा कि ciliated के भी cells कैसे होते हैं, they are tall. उसके फ्री एंड पे क्या प्रेजेंट होते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स कॉल्ड एज सीलिया. ठीक है, नाउ यू आर लर्निंग सेंसरी एपिथेलियम. यहाँ पे भी सेल्स टॉल हैं, बट यहाँ के फ्री एंड पे क्या प्रेजेंट है, सेंसरी हेयर्स प्रेजेंट है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स विच आर सेंसरी इन नेचर. ठीक है, तो इनका काम क्या है, इट विल प्रिसीव. प्रिसीव मतलब लेते हैं एक्सटर्नल एज वेल एज इंटरनल स्टिम्यूलाय. यस, स्टिम्युलस को रिसीव करते हैं, फिर वो अंदर का स्टिम्युलस हो या फिर बाहर का स्टिम्युलस हो. ठीक है, कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट है, हमारे नोज में प्रेजेंट है, हमारे ईयर में प्रेजेंट है और हमारे आईज में प्रेजेंट है. ठीक है, तो यू नो दैट दे आर अवर सेंस ऑर्गन. तो एक्सटर्नल एज वेल एज इंटरनली दोनों जगह प्रेजेंट है ये. और नोज रहेगा तो नोज को हम ऑल्फैक्टरी बोलते हैं, ईयर को ऑडिटरी बोलते हैं और आई को फोटो रिसेप्टर सेल्स बोलते हैं. गॉट इट, एंड देन यू कैन ड्रॉ द डायग्राम. आई होप दिस इज वेरी क्लियर. बहुत ही सिंपल है ये. नेक्स्ट एपिथीलियम कम्स इज द जर्माइनल एपिथीलियम. जब आप 12th स्टैंडर्ड में जाओगे तो आपको रिप्रोडक्शन लेसन पढ़ाया जाएगा और रिप्रोडक्शन लेसन में आपको टेस्टीज एंड ओवरीज पढ़ना है डिटेल में. यू विल बी लर्निंग द टेस्टीज एंड ओवरीज विद रेस्पेक्ट टू द गैमेट फॉर्मेशन ऑल्सो, कि टेस्टीज में कैसे स्पर्म तैयार होता है, ओवरी में कैसे एग तैयार होता है. That time you will come across with this particular epithelium, that is the germinal epithelium.
तो ऐसा एपिथीलियम जो जर्मिनेट होने वाला है, जो ग्रो करने वाला है, ठीक है, तो दिस टाइप ऑफ एपिथीलियम डिवाइड्स मियोटिकली, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, दे डिवाइड मियोटिकली. यू हैव लर्न अभी टू टाइप्स ऑफ सेल डिविजन, माइटोसिस एंड मियोसिस. तो जो भी जर्माइनल एपिथीलियम होते हैं दे ऑलवेज डिवाइड मियोटिकली टू प्रोड्यूस हैप्लोइड गैमेट्स. व्हाट डू यू मीन बाय हैप्लोइड गैमेट्स? हैप्लोइड का मतलब होता है हाफ सेट ऑफ क्रोमोसोम. So they produce half set of chromosome. Got it all of you? Okay. So where they are present? They are present in the inner lining of the seminiferous tubule. Where is the seminiferous tubule present? It is present in the inner lining of the testes. Next year in 12th standard, you will be learning about the TS of testes. That time you will come across with this particular term. Similarly, it is present in the inner lining of the ovary. Yes, ovary में क्या तैयार होता है? Egg तैयार होता है. So that is a haploid gamete. So वहां पर germinal epithelium present है, which will divide meiotically to produce the sperm in case of seminiferous tubule and the egg in case of the ovary. Got it all of you? Any doubt till now? Any doubt? किसी को कुछ doubt है यहाँ तक? Yes or no? So we have complete all the parts of all the types no. of तो अभी तक हमने सारे सिंपल एपिथीलियम कंप्लीट किए. सिंपल एपिथीलियम में हमने सेवन टाइप्स पढ़े हैं. सेवन टाइप्स, ठीक है. कौन कौन से है सेवन टाइप्स? स्क्वैमोस, क्यूबॉइडल, कॉलमनार, सिलिएटेड, ग्लैंडुलर, सेंसरी एंड द जर्माइनल. Now we are going to learn the next type of epithelium, that is a compound epithelium. Compound epithelium ka kya speciality hai? Compound epithelium mein the cells are present one above the other. To aap dekh sakte ho ek ke upar ek hai. Matlab bahut sare layers hai isme. Yes. और लेयर को ही बायो में स्ट्रेटा भी बोला जाता है. स्ट्रेटा, स्ट्रेटा का मतलब होता है लेयर्स, ठीक है. तो इसके लिए हम इसको स्ट्रेटिफाइड एपिथीलियम भी कहते हैं, ठीक है. सो कंपाउंड एपिथीलियम के देर आर टू डिफरेंट टाइप्स, एज द स्ट्रेटिफाइड एपिथीलियम एंड द ट्रांजिशनल एपिथीलियम. कंपाउंड के टू टाइप्स, स्ट्रेटिफाइड एंड ट्रांजिशनल एपिथीलियम. सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द टू? लेट अस सी दैट. You can see that there are many layers. तो ये देखो, ये नीचे वाला रेड वाला लेयर है, फिर उसके ऊपर ब्राउन वाला लेयर है, और उसके बाद ग्रीन, और फिर उसके बाद व्हाइट वाला लेयर है. तो जो सबसे नीचे वाला लेयर है, जो आप रेड कलर में देख सकते हो, जहां पे कर्सर मूव कर रहा है, दैट पर्टिकुलर लेयर इज कॉल्ड एज द स्ट्रैटम जर्मिनेटिवम. सो प्लीज लेबल इट. जो आप रेड कलर का स्क्रीन पे देख पा रहे हो, दिस पर्टिकुलर लेयर, जो नीचे वाला लेयर है, दिस लेयर इज कॉल्ड एज अ स्ट्रैटम जर्मिनेटिवम. स्ट्रैटम जर्मिनेटिवम. अब ये स्ट्रैटम जर्मिनेटिवम का क्या खास बात है कि ये वाले लेयर में ही न्यूक्लियस प्रेजेंट है, ठीक है. सो स्ट्रैटम जर्मिनेटिवम कंसिस्ट ऑफ द न्यूक्लियस. Got it all of you? अब न्यूक्लियस होने के वजह से ये जो स्ट्रैटम जर्मिनेटियम है वो ग्रो करता है, और ग्रो करने के बाद कैसे ग्रो करता है, मतलब नीचे जो है वो न्यू सेल्स होंगे, और ऊपर की तरफ ये जो ब्राउन वाले आपको दिख रहे हैं ये ओल्ड सेल्स हैं. ये रेड वाले न्यू सेल्स, ये ब्राउन वाले ओल्ड सेल्स हैं. और फिर ऐसे ऊपर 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 जाते जाते जो एकदम ऊपर होते हैं वो डेड सेल्स हो जाते हैं. गॉट इट ऑल ऑफ यू? यस. सो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है जहां पे ये डेड सेल्स हो गए, डेड क्यों बोल रहे हैं हम लोग? क्योंकि उसमें न्यूक्लियस नहीं है. तो ये जो डेड सेल्स है जिसमें न्यूक्लियस नहीं है, जो फ्लैट आपको नजर आ रहा है, इसको कहा जाता है स्ट्रैटम कॉर्नियम, ठीक है. So the one which is present above, the one which is present at the uppermost layer,
इज कॉल्ड एज अ स्ट्रैटम कॉर्नियम. ठीक है, सो नीचे वाला स्ट्रैटम जर्मिनेटिवम, दिस आर द न्यू सेल्स. हाँ, when the cell will grow, the above will be the older cells, and again when it will be pushed above, the uppermost cells which are without nucleus, which are been said to be the dead cells, are called as a stratum corneum. Got it all of you? So what is the function? Obviously the function is protection. This type of epithelium is present in our skin. To apna jo pura skin hai na, वो स्ट्रैटम, वो स्ट्रैटिफाइड एपिथीलियम से बना हुआ है. इवन हमारा इसोफेगस भी, हमारा कॉर्निया विच इज प्रेजेंट इन अवर आईज, यस वजाइना इन केस ऑफ फीमेल एंड रेक्टम इन केस ऑफ द डाइजेस्टिव सिस्टम. सो ऑल दीज थिंग्स आर बीन मेड अप ऑफ द स्ट्रैटिफाइड एपिथीलियम. ठीक है, नेक्स्ट इज द ट्रांजिशनल एपिथीलियम. ट्रांजिशनल एपिथीलियम कहां पर है? सो इट इज लुकिंग लाइक सेम लाइक अ स्ट्रेटिफाइड एपिथीलियम, बट द सेल्स कैन अंडरगो अ चेंज इन देयर शेप एंड स्ट्रक्चर डिपेंडिंग अपॉन द डिग्री ऑफ स्ट्रेच. मतलब ये जो ट्रांजिशनल टाइप का एपिथीलियम है, इट कैन स्ट्रेच. हाँ, जैसे बलून होता है. हाँ, बलून को कितना भी आप उसको स्ट्रेच कर दे सकते हो, नो डाउट इट हैज इट्स ओन लिमिट, बट आप उसको स्ट्रेच कर सकते हो ना. तो ये जो सेल्स है कुछ ऐसे बने हैं कि ये अपने आप अपना अभी समझो कि ये इसको स्ट्रेच करना है, तो ऑब्वियसली सेल का स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, इसका शेप चेंज हो जाएगा. यस yes? तो ये जो ट्रांजिशनल टाइप के एपिथीलियम होते हैं, दे कैन चेंज देयर शेप और दे कैन चेंज देयर स्ट्रक्चर. पर किस लिए? फॉर अंडरगोइंग स्ट्रेचिंग. ठीक है, तो ऐसा टाइप का स्ट्रेचिंग कहां पर जरूरत है हमारे बॉडी में? तो इट इज प्रेजेंट इन अवर यूरिनरी ब्लैडर. है ना, हमें पता है कि हमारा यूरिनरी ब्लैडर में कितना यूरिन स्टोर होता है, 500 ml to 1 liter of urine can be stored at a time. है ना, आधा लीटर टू 1 लीटर कैन बी स्टोर्ड. So, अगर 1 liter of urine can be stored in our bladder, so the muscles or the epithelium which are present over there, they should be stretchable, है ना? Stretch होगा, expand होगा, फिर mixed urination के बाद contract हो जाएगा. So that stretching type of muscle is been specially present in the bladder, and that particular type of epithelium is called as a transitional epithelium. Yes. It helps in the distension of the organ. Distension means kya hai? Expansion. Expansion of the organ. Is that very clear to all of you? Compound epithelium ka bhi exam mein likh sakte ho with a very neat and clean diagram. I hope you can write down for the compound epithelium too. Yes or no, beta? Yes. Yes, ma'am. Okay. चलो, नाउ लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट टाइप, नेक्स्ट टॉपिक. जस्ट अ सेकंड बेटा, आई विल शेयर द न्यू वन. नाउ यू कैन सी द सेम थिंग विद द पीपीटी आल्सो. सो कंपाउंड एपिथेलियम, इट इज मल्टी लेयर्ड, लिमिटेड रोल इन सिक्रीशन एंड एब्जॉर्प्शन. दे कवर द ड्राई सरफेस ऑफ द स्किन, मॉइस्ट सरफेस ऑफ द बकल कैविटी, फेरिंग्स present in the salivary gland, pancreatic duct. काम क्या है? Protection against the mechanical and the chemical stresses. Now the next topic which we are going to learn is the cell junction. ठीक है, so in animal tissue, specialized junctions provide both structural and functional link between its individual cell. Cell junction का मतलब है दो cell के बीच में का bonding, दो cell के बीच में का adhering या bonding, ठीक है, या फिर linking, दो cell एक दूसरे से कैसे जुड़े हुए हैं, that we are going to learn in the topic cell junction. So there are different types of cell junctions, अलग अलग type के cell junctions होते हैं. So there is a tight junction,
ठीक है, देर कैन बी अडरिंग जंक्शंस, देर कैन बी गैप जंक्शंस और देर कैन बी डिफरेंट टाइप्स. ठीक है, सो लेट अस अंडरस्टैंड दैट अगेन विद दिस थिंग. सो टाइट जंक्शन का मतलब क्या होता है, दो सेल के बीच में, दो सेल इतने पास में है, ठीक है, सेल के अंदर इतना टाइटली दे आर प्रेजेंट, ठीक है, कि दे हेल्प टू स्टॉप सब्सटेंस फ्रॉम लीकिंग अक्रॉस अ टिश्यू. कोई भी लीकिंग हो ही नहीं सकता है, ठीक है, सो इसलिए दे आर कॉल्ड एज अ टाइट जंक्शन. एडरिंग जंक्शन, एडरिंग का मतलब क्या होता है, चिपक के रहना, एडर करके रहना. सो दे परफॉर्म सीमेंटिंग टू कीप द नेबरिंग सेल्स टूगेदर. सीमेंट का काम क्या होता है, दो ईटे को चिपका के रखना, है ना. तो वैसे ही जैसे दो ईट है, तो ईट मींस लाइक अ सेल, तो उन दोनों को चिपका के रखा है ना सीमेंट ने, वैसे ही एडरिंग जंक्शंस भी कुछ ऐसे ही काम करते हैं. गैप जंक्शन, ये लोग क्या प्रोवाइड कर रहे हैं सेल को, टू कम्युनिकेट विथ ईच अदर बाय कनेक्टिंग द साइटोप्लाज्म ऑफ एडजॉइनिंग सेल. मतलब दो सेल जुड़े हैं पर ऐसे जुड़े हैं कि उन दोनों का साइटोप्लाज्म एक दूसरे से कनेक्टेड है, ताकि कुछ भी चीज ट्रांसफर हो सके, फिर वो आयंस हो या फिर मॉलिक्यूल्स हो. सो दैट इज कॉल्ड एज अ गैप जंक्शन. गैप क्यों है, क्योंकि साइटोप्लाज्म, दो सेल का साइटोप्लाज्म एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकता है. कम्युनिकेट मतलब कुछ भी चीजों का ट्रांसफर हो सकता है, फिर वो आयंस हो या फिर मॉलिक्यूल्स हो. गॉट इट. So in your textbook, a beautiful diagrams are been given to show, to explain all these things. So again, I will go back to the textbook. So cell junction ka definition can be asked in the exam. So what is that? The epithelial cells are connected to each other laterally. Laterally matlab ya to side se, as well as to the basement. साइड से भी जुड़े हैं और बेसमेंट से भी जुड़े हैं बाय जंक्शनल कॉम्प्लेक्स, जिसको हम सेल जंक्शन बोलते हैं. सो दिस कैन बी आस्क्ड फॉर अ वन मार्क क्वेश्चन. सबसे पहले हमने अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था टाइट जंक्शन के बारे में. तो आप देख सकते हो कि दो सेल्स के बीच में दे हाउ दे आर दीज जंक्शन मेंटेन द सेल पोलैरिटी एंड प्रिवेंट्स लैटरल डिफ्यूजन. मतलब थोड़ा भी लीकिंग नहीं हो सकता, सेल इतना टाइटली एक दूसरे से प्रेजेंट है. गैप जंक्शन, अगेन आप देख सकते हो गैप जंक्शन कि साइटोप्लाज्म से सारा चीज का एक्सचेंज हो सकता है. इंटर सेल्यूलर का मतलब क्या होता है बेटा, दो सेल के बीच में, इन बिटवीन टू सेल को हम बोलते हैं इंटर सेल्यूलर. अलाउज पैसेज ऑफ आयंस एंड स्मॉल मॉलिक्यूल्स. ठीक है, एडरिंग भी अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया. एडरिंग का मतलब क्या है, एक दूसरे से चिपके हुए ईटे के जैसा, जैसे सीमेंटिंग मटेरियल. यू कैन सी दिस ब्लू कलर सीमेंटिंग मटेरियल. ओके, नेक्स्ट, दिस टू वॉज नॉट देयर, सो लेट अस सी अबाउट दिस. So this is the hemidesmosomes. In this, the cell allow the cell to strongly adhere to the underlying basement membrane. These maintain tissue homeostasis by signaling. ठीक है, यहां पर जो underlying basement, we know that all the epithelium, they are resting on the basement membrane. हर एक epithelium basement membrane पे rest करता है. तो यहाँ पे adhering हो रहा है, joining हो रहा है, strongly joining है, पर किसका है, basement membrane का joining है. और basement membrane के वजह से cells एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, जिससे कि एक cell दूसरे cell से signaling कर सकता है. ठीक है, next is the desmosomes. These provide mechanical strength to the epithelial tissue. जैसे कि हमारे cardiac muscles में होता है और हमारे meninges में होता है. What is meninges? किसी को पता है meninges का muscle मतलब क्या, और cardiac muscle कहाँ पर होते हैं? Anybody? Heart. Yes, very good.
कार्डियक मसल हमारे हार्ट में होता है, और मेनिंजेस कहां पर होता है? व्हाट इज मेनिंजेस? एनीवन? किसी को भी नहीं पता है? ओके, आई विल टेल यू. मेनिंजेस इज द कवरिंग ऑफ अवर सेंट्रल नर्वस सिस्टम. हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में आता है हमारा ब्रेन और हमारा स्पाइनल कॉर्ड. तो हमारा ब्रेन और हमारा स्पाइनल कॉर्ड दोनों को एक कवरिंग है, प्रोटेक्टिव कवरिंग है, और उस प्रोटेक्टिव कवरिंग को ही हम क्या बोलते हैं? वी कॉल्ड इट एज अ मेनिंजेस. सो प्लीज नोट डाउन दैट ऑल्सो. सो अगेन, डायग्राम इज इंपॉर्टेंट एंड यू हैव टू लर्न द फाइव डिफरेंट टाइप्स ऑफ द सेल जंक्शन ऑल्सो. ठीक है, सबको क्लियर हो गया एपिथीलियम? सबको क्लियर है? किसी को कुछ डाउट है एपिथीलियम में? एनीवन इज हैविंग डाउट इन एपिथीलियल टिश्यू? बिकॉज वी आर गोइंग टू लर्न द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज अ कनेक्टिव टिश्यू. यस और नो? नो. आप लोगों क्लास में एक ही को मॉनिटर बनाया है क्या? कि दे विल से यस और नो. बाकी के बच्चे लोग क्या कर रहे हैं? सो रहे हैं. चलो, नेक्स्ट इज द कनेक्टिव टिश्यू. सो कनेक्टिव टिश्यू का नाम से ही हमें पता चलता है, कनेक्टिव टिश्यूज दे आर गोइंग टू कनेक्ट द डिफरेंट सेल्स और टिश्यूज ऑफ अवर बॉडी. ठीक है, सो दे आर प्रेजेंट एवरीवेयर इन अवर बॉडी, हर जगह प्रेजेंट है. इसका बेसिकली काम क्या होता है? बाइंडिंग, सपोर्टिंग, गिविंग स्ट्रेंथ टू द बॉडी टिश्यू एंड द ऑर्गन. ठीक है, इट कंसिस्ट ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स एज वेल एज फाइबर्स ऑल्सो. हम ये पढ़ेंगे, इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग टाइप के सेल्स भी होते हैं और दो अलग अलग टाइप के फाइबर्स भी होते हैं. ठीक है, दो सेल के बीच में जो भी कनेक्टिव टिश्यू होता है, दो सेल के बीच में जो स्पेस होता है उसे हम बोलते हैं इंटरसेलुलर स्पेस. और उसके अंदर क्या भरा होता है? मैट्रिक्स भरा हुआ होता है. ठीक है, मैं वापस रिपीट कर रही हूं. इन द इंटरसेलुलर स्पेस देयर इज प्रेजेंस ऑफ मैट्रिक्स. इंटरसेलुलर स्पेस में मैट्रिक्स भरा हुआ है. इसका मेन काम तो मैंने अभी आपको जस्ट बताया, प्रोटेक्शन है, बाइंडिंग है, सपोर्ट है, स्ट्रेंथ है. यस, सो इट इज प्रोटेक्टिंग ऑल द वाइटल ऑर्गन्स ऑफ अवर बॉडी. इट इज हाईली वैस्कुलर. वैस्कुलर मतलब रिच इन ब्लड सप्लाई एक्सेप्ट कार्टिलेज. व्हाट इज कार्टिलेज? आई हैव एक्सप्लेन टू यू. कार्टिलेज का मतलब होता है सॉफ्ट बोन. ये पैकिंग का भी मटेरियल का काम करता है और हीलिंग प्रोसेस में भी मदद करता है. ठीक है, सो व्हाट आर द जनरल पॉइंट्स अबाउट द कनेक्टिव टिश्यू? व्हाट आर द जनरल पॉइंट्स अबाउट द कनेक्टिव टिश्यू? टेल मी. हु विल टेल मी? अनम्यूट योरसेल्फ. एक कोई तो भी. और शैल आई कॉल आउट द नेम? आस्था राठौड़. आस्था राठौड़, आर यू देयर? यस और नो? मैम हेलो. हाँ, माय वॉइस इज कमिंग. हाँ यस बेटे, योर वॉइस इज कमिंग. टेल मी द जनरल पॉइंट्स अबाउट द कनेक्टिव टिश्यू. It is most widely spread tissue in the body. It binds, supports, and provides strength to other body tissues. Are embedded in abundant intercellular substance called matrix. It is highly vascular except cartilage. Okay, very good. Shabash. Okay, so as she has told rightly, all these points are very much correct. So again, you can just have a look over here. It links and support other tissues and organs. It is the abundant. Okay. All connective tissue except the blood.
the cell, they are having different types of cells, which secretes collagen or elastin, that we will be learning now. They are providing strength, elasticity, and flexibility. These cells also secrete modified polysaccharides. Polysaccharide ka matlab kya hota hai? Complex sugar, which accumulates between the cell and the fibers and which act as a matrix. ठीक है, तो इन केस ऑफ कनेक्टिव टिश्यू जो सेल्स होते हैं ना वो एक टाइप का पॉलीसेकेराइड सिक्रेट करते हैं. पॉलीसेकेराइड का मतलब होता है कॉम्प्लेक्स शुगर, जो कहां पर जाके इकट्ठा हो जाता है, दो सेल्स के बीच में या फाइबर्स के बीच में, जिसको हम मैट्रिक्स कहते हैं. सो यू हैव टू लर्न दिस डिफरेंट टाइप्स ऑफ कनेक्टिव टिश्यू. सो प्लीज नोट डाउन, ये टेबल को कॉपी करो प्लीज. प्लीज कॉपी डाउन दिस पर्टिकुलर टेबल. कनेक्टिव टिश्यू मेक थ्री पार्ट्स, डिवाइड इनटू थ्री पार्ट्स, लूज कनेक्टिव टिश्यू, डेंस कनेक्टिव टिश्यू एंड स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू. लूज के टू टाइप, डेंस के टू टाइप्स एंड स्पेशलाइज्ड के तीन टाइप्स. स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू को आप सपोर्टिंग कनेक्टिव टिश्यू भी बोल सकते हो. यू कैन राइट डाउन, पुट अ स्लैश फॉर स्पेशलाइज्ड, राइट अ स्लैश एंड राइट डाउन सपोर्टिंग कनेक्टिव टिश्यू. प्लीज कॉपी डाउन दिस पर्टिकुलर टेबल एंड व्हेन यू आर डन प्लीज टेल मी. Done, ma'am. Done, ma'am. Okay. So let us learn each one in detail now. So, what is the speciality of this loose connective tissue? The matrix. Iska matrix kaisa hota hai? First, okay, I will teach you from there and then I will show you this PPT. Just a second, beta. ओके, कनेक्टिव टिश्यू का जो फर्स्ट वन है लूज कनेक्टिव टिश्यू, इसका मैट्रिक्स कैसा होता है? सबका मैट्रिक्स अलग अलग है. हाँ, जो भी अभी आपने तीन टाइप्स देखे हैं सबके मैट्रिक्स अलग अलग टाइप के होते हैं. तो जो लूज कनेक्टिव टिश्यू है उसका मैट्रिक्स कैसा है? सेमी सॉलिड टाइप का मैट्रिक्स होता है या फिर जेली के जैसा मैट्रिक्स होता है. ठीक है, या फिर जेल के, जेलेटिन के जैसा मैट्रिक्स होता है. इज दैट वेरी क्लियर? तो जो भी लूज कनेक्टिव टिश्यू है उसका मैट्रिक्स या तो सेमी सॉलिड होगा, या तो जेली के जैसा होगा, या तो जेलेटिन से बना होगा. जेलेटिन मतलब विस्कस, विस्कस का मतलब होता है गाढ़ा. ठीक है, इज दैट वेरी क्लियर? अब लूज कनेक्टिव टिश्यू में जो आपको सबसे पहला पढ़ना है दैट इज एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू. एंड दीज एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू, लेट मी टेल यू, दिस इज द फेवरेट क्वेश्चन ऑफ ऑल द कॉलेजेस. ठीक है, मोस्टली हर कॉलेज अपने एग्जाम में
लॉन्ग एंसर के लिए एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू को देते ही हैं एंड इट इज वेरी सिंपल ऑल्सो. ठीक है, बायो को आसान करना है तो यू ऑलवेज रेफर द डायग्राम. डायग्राम को देखकर जब आप मैटर पढ़ोगे तो समझना आसान हो जाता है. ठीक है, तो सबसे पहले हम समझते हैं कि एरियोला का मतलब क्या होता है. तो एरियोला का मतलब होता है एयर पॉकेट्स, मतलब स्पेस. ठीक है, अच्छा, इसका जो मैट्रिक्स है एरियोलर टिश्यू का जो मैट्रिक्स है वो फाइबर से बना है. दो टाइप के फाइबर्स होते हैं, व्हाइट फाइबर एंड येलो फाइबर. ठीक है, ये वाला जो है ना टॉपिक, मैं इसका आपको डिक्टेट करके दूंगी तो यू कैन राइट डाउन आल्सो. अभी पहले आप समझ लो, व्हाइट फाइबर्स आर मेड अप ऑफ कोलेजन और जहां पे भी कोलेजन होता है दे आर ऑलवेज गिविंग स्ट्रेंथ टू द टिश्यू. येलो फाइबर इलास्टिन से बना हुआ है और इलास्टिन का काम है प्रोवाइडिंग इलास्टिसिटी. ये तो हो गया फाइबर की बात जो मैट्रिक्स में है. साथ में इसमें चार अलग अलग टाइप के सेल्स होते हैं. ठीक है, सबसे पहले सेल का नाम है फाइब्रोब्लास्ट. नाम से ही पता चल रहा है फाइब्रोब्लास्ट, दे आर गोइंग टू प्रिपेयर दिस फाइबर्स, दैट इज येलो फाइबर एंड व्हाइट फाइबर्स. फिर आता है नंबर मास्ट सेल का. दे आर सिक्रीटिंग टू प्रोटीन्स, दे आर द हेपरिन प्रोटीन एंड द हिस्टामाइन प्रोटीन. थर्ड टाइप ऑफ सेल आर कॉल्ड एज मैक्रोफेजेस, दे आर फैगोसाइटिक इन नेचर. एंड द फोर्थ टाइप ऑफ सेल इज द फैट सेल विच इज स्टोरिंग द फैट. गॉट इट ऑल ऑफ यू? फिर आता है फंक्शन, कि क्या फंक्शन है इसका एंड वेयर दे आर फाउंड. ठीक है, सो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू, ऑल ऑफ यू आर हैविंग बुक आई नो. So put a heading. I will dictate this areolar connector one because this is very, very, very important and it is asked in the exam by most of the colleges. Okay? So I request all of you to write down heading as areolar connective tissue. All are writing now? Yes. Yes. You can write down areolar means air pocket. You can write down in the heading itself. First point, location likho. Location. Put a dash, write down found under the skin, found under the skin, comma between muscles, comma bones, comma around organs. Comma blood vessels and peritoneum. Peritoneum means अपना जो body cavity है उसके अंदर का layer, peritoneum. इसमें से सिर्फ आपने दो भी exam में लिख दिया ना तब भी चलेगा, सब लिखना जरूरी नहीं है ऐसा. In location, if you are writing under the skin, between muscles, then also you will get full marks. ठीक है, सो दो तो याद रखो, बट एज यू आर राइटिंग द नोट्स सो राइट डाउन एवरीथिंग. नेक्स्ट हेडिंग देखो स्ट्रक्चर. नेक्स्ट हेडिंग राइट डाउन स्ट्रक्चर. लिखा इन स्ट्रक्चर, पुट अ स्मॉल ए. Put the heading small a.
Are you writing all of you? Please tell me yes or no because... Yes. Yes, ma'am. Put a heading as small a and write down matrix. Small a में आपने लिखा matrix, put a dash, write down. It contain white fiber and yellow fiber. Matrix के सामने dash करके लिखो it contain white fiber and yellow fiber. White fiber and yellow fiber. Now, अभी आप distinguish करके लिखोगे हाँ at one side write on white fiber, दूसरे side लिखो yellow fiber. At one side write on white fiber, another side write on yellow fiber. Yes, for white fiber write on first point. For white fiber write on first point. Just a second, beta. Hello. Okay. So, white fiber लिखा बेटा white fiber में first point they are present in bundles. White fiber में first point they are present in bundles. Yellow fiber में first point they are present single. येलो फाइबर में फर्स्ट पॉइंट दे आर प्रेजेंट सिंगल. ये पॉइंट इसमें नहीं दिया गया है बट ये पॉइंट्स लिखना भी जरूरी रहता है. ठीक है. सेकेंड पॉइंट व्हाइट फाइबर में दे आर अनब्रांच्ड. व्हाइट फाइबर में लिखो दे आर अनब्रांच्ड और येलो फाइबर में लिखो दे आर ब्रांच्ड. Yes. Next point in white fiber. They are made up of collagen. लिखो देखो spelling यहाँ पे. They are made up of collagen. और yellow fiber में लिखो they are made up of elastin. Next, white fiber में next point. They provide strength to the tissue. They provide strength to the tissue. और yellow fiber में लिखो they provide elasticity to the tissue. They provide elasticity to the tissue. लिखा इतना. Yes. अब ये डिस्टिंग्विश खत्म हो गया इतना. ठीक है. नेक्स्ट लाइन में लिखो एरियोलर टिश्यू कंटेन्स फोर टाइप्स ऑफ सेल. एरियोलर टिश्यू कंटेन्स फोर टाइप ऑफ सेल. नंबर वन राइट डाउन. नंबर वन fibroblast. See the spelling from here. I'm moving the cursor. Fibroblast. Put a dash and write down large comma flat cell. Large comma flat cell. उसके अंदर ही next point. फाइब्रोब्लास्ट में ही नेक्स्ट पॉइंट.
they produce both fibers. Both fibers matlab white fiber and yellow fiber. They produce both fiber, that is white fiber and yellow fiber. ठीक है. नंबर टू, राइट डाउन नंबर टू एज मास्ट सेल. मास्ट सेल पुट अ डैश. ओवल सेल्स, ओवल सेल्स. मास्ट सेल में ही सेकेंड पॉइंट, दे सिक्रीट हेपेरिन एंड हिस्टामाइन. अंडरलाइन, दे सिक्रीट हेपेरिन एंड हिस्टामाइन. दे सिक्रीट हेपेरिन एंड हिस्टामाइन. नेक्स्ट नंबर थ्री. नंबर थ्री नेक्स्ट सेल का नाम लिखो मैक्रोफेजेस. मैक्रोफेजेस अगेन पुट अ डैश, राइट डाउन अमीबॉइड शेप. अमीबॉइड, ये देखो ना बेटा, मैं कर्सर मूव कर रही हूँ. यू कैन सी द स्क्रीन ना? यस, मूविंग द कर्सर एट द मैक्रोफेजेस. मैक्रोफेजेस के सामने लिखो डैश करके अमीबॉइड इन शेप. अमीबॉइड इन शेप मतलब कोई भी शेप का होता है, इरेगुलर इन शेप. अमीबॉइड नहीं याद रहेगा तो आप इरेगुलर इन शेप भी लिख सकते हो. सेकेंड पॉइंट मैक्रोफेजेस में फैगोसाइटिक. फैगोसाइटिक, फैगोसाइटिक का मतलब क्या होता है? फैगोसाइटोसिस का मतलब होता है एक्ट ऑफ एनगल्फिंग. मतलब कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स आएगा अगर अपने बॉडी में, हाँ, कोई भी फॉरेन सब्सटेंस या कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स आएगा तो ये जो फैगोसाइटिक सेल्स होते हैं वो एनगल्फ कर लेते हैं. ठीक है, उसको निगल लेते हैं. नंबर फोर, राइट डाउन फैट सेल. फैट सेल को पुट अ स्लैश, also called as adipocyte. See, I'm moving the cursor. Adipocyte. Adipocyte. Put a dash and write down. Put a dash and write down. Eccentric nucleus. It has eccentric nucleus. Eccentric nucleus का मतलब क्या होता है बेटा? जब nucleus center में नहीं है, एक कोने में है, एक side में है, ऐसे nucleus को हम बोलते हैं eccentric nucleus. So dash करके लिखो, it has eccentric nucleus. उसके अंदर ही next point, it stores fat. इसके लिए इसका नाम फैट सेल है. इट स्टोर्स फैट. अगेन यहां पे भी आप देख सकते हो एडिपो का मतलब होता है फैट और साइट का मतलब होता है सेल. तो एडिपोसाइट मतलब फैट वाले सेल. ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग देखो फंक्शन. पुट अ नेक्स्ट हेडिंग एज फंक्शन. First point, it act as packing material. It act as packing material. Next point, helps in healing. Helps in healing. Third point, write down, connects different organs.
or layers of tissues connects different organs or layers of tissues. हो गया लिखे? यस यस यस. नाउ एवरीथिंग यू कैन सी इन दिस पर्टिकुलर डायग्राम इटसेल्फ. मैं आपको डायग्राम से समझा रही हूँ. देखो ये डायग्राम इम्पोर्टेंट है आपको एग्जाम में. अगर एरियोलर आया तो जैसे अभी मैंने आपको लिखा के दिया वैसे लिखोगे, यू विल गेट फुल मार्क्स एंड विद दिस डायग्राम ऑल्सो. अभी देखो आप इसके अंदर चार अलग अलग टाइप के सेल्स भी देख पाओगे और दो फाइबर्स भी देख पाओगे. देखो व्हाइट फाइबर्स आप देख सकते हो बंडल्स में प्रेजेंट है और उसके कोई ब्रांचिंग नहीं है. जबकि येलो फाइबर्स जो है वो देखो पतले पतले लाइन के जैसा दिख रहे हैं आपको और उसके ब्रांचिंग भी होते. देखो आप यहाँ पे इसके ब्रांचिंग्स भी हैं. ठीक है. व्हाइट फाइबर क्योंकि कोलेजन से बना है तो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है और येलो फाइबर क्योंकि इलास्टिन से बना है इसलिए इलास्टिसिटी प्रोवाइड करता है. अपार्ट फ्रॉम दैट यू हैव टू ड्रॉ फोर डिफरेंट टाइप्स फोर सेल्स ऑल्सो. सो आप पहला देख सकते हो फाइब्रोब्लास्ट सेल देख सकते हो आप. फ्लैट सेल्स हैं जो ये फाइबर्स बना रहे हैं. फिर आप ये मास्ट सेल्स देख सकते हो जो हेपारिन और हिस्टामाइन बनाते हैं. ठीक है. देन यू कैन सी दिस मैक्रोफेजेस जो अमीबॉइड के जैसा है जो फैगोसाइटिक है. और उसके अलावा यहाँ पे लेबलिंग एक नहीं दिया है. आप लेबल कर सकते हो दिस थिंग व्हाट टू से फैट सेल्स. फैट सेल्स नहीं बनाया है तो आप इसको लेबलिंग कर सकते हो एज फैट सेल. तो यू कैन लेबल इन योर बुक फैट सेल दिस वन एज फैट सेल. डन ऑल ऑफ यू? यस. तो दैट इज अ होमवर्क फॉर यू ऑल टू ड्रॉ दिस डायग्राम. ठीक है. Now for today we are going to learn the next type that is the adipose tissue also and then we will stop. ठीक है. Adipose tissue का मतलब होता है again fat वाला tissue. Again आप ये cells को देख सकते हो कि cells में जो nucleus है बेचारा एक कोने में चला गया. देख सकते हो आप. ये देखो ये nucleus है, ये nucleus है. बेचारा nucleus एक कोने में आ गया है. क्यों आ गया एक कोने में nucleus? Because पूरा का पूरा जगह जो है सेल में वो किसने ऑक्यूपाई किया है? फैट के ग्लोब्यूल्स ने ऑक्यूपाई किया है. सो फैट के ग्लोब्यूल्स हैज ऑक्यूपाई ऑलमोस्ट स्पेस ऑफ द सेल बिकॉज ऑफ विच द न्यूक्लियस इज शिफ्टेड टू द पेरिफेरी. तो जो ऐसे सेल्स होते हैं जिसमें न्यूक्लियस बेचारा एक कोने में होता है जिसको हम एसेंट्रिक न्यूक्लियस भी बोलते हैं और पूरे सेल्स में फैट के ग्लोब्यूल्स होते हैं ऐसे सेल्स को हम एडिपोज टिश्यू बोलते हैं या एडिपो बोलते हैं, फैट टिश्यूज बोलते हैं. ठीक है. तो यू कैन सी दैट द सेल्स आर राउंडेड और पॉलीगोनल. मींस या तो राउंड होंगे या फिर कोई भी शेप के होंगे. खास बात क्या है? द न्यूक्लियस इज शिफ्टेड टू पेरिफेरी. क्यों? बिकॉज फैट आर स्टोर्ड इन द सेल इन द फॉर्म ऑफ ड्रॉपलेट्स. यस, ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में स्टोर है फैट. मैट्रिक्स बहुत ही कम है एंड फाइबर ब्लड वेसल्स आर फ्यू इन नंबर. इज दैट वेरी क्लियर? ठीक है. अच्छा, अगर अभी हम एडिपोज के टाइप्स देखेंगे बेटा तो देर आर टू टाइप्स ऑफ एडिपोज टिश्यू, व्हाइट एंड ब्राउन. व्हाइट जो होता है वो ओपेक दिखता है. ओपेक मतलब जो ट्रांसपेरेंट नहीं है उसको हम ओपेक बोलते हैं. और जो व्हाइट टाइप का एडिपोज टिश्यू है वो अडल्ट में देखने को मिलता है. मीन्स हम सबके अंदर व्हाइट एडिपोज टिश्यू भरा है. हम फैट हैं. वो फैट क्यों है? बिकॉज ऑफ मोर नंबर ऑफ एडिपोसाइट्स. और अगर आपने कोई न्यूबॉर्न बेबी को देखा होगा जो एकदम एक दिन का बच्चा या दो दिन का बच्चा है तो वो आपको कभी भी बच्चा रेडिश दिखाई देता है. क्यों रेडिश दिखाई देता है? बिकॉज उसके बॉडी में ज्यादा ब्राउन एडिपोज टिश्यू होते हैं. ये रेड क्यों दिखता है? बिकॉज ऑफ मोर नंबर ऑफ ब्लड वेसल्स. फिर जैसे ये बच्चा हाँ ब्रेस्ट फीडिंग करेगा, माँ का दूध पिएगा, तो ये ब्राउन एडिपोज टिश्यू विल बी कन्वर्टेड इनटू द व्हाइट एडिपोज टिश्यू एंड देन इट विल गेट इट्स ओन
color, genetic color. Whatever is the mother father color, it can get that particular color. Got it all of you? Adipose tissue ka basically kaam kya hai? It will act as a insulator, shock absorber hai, insulator hai, thandi se bachata hai na hame. So insulator bol rahe hain. Good source of energy, yes. When we are starving, हम जब भूखे रहते हैं, उपास करते हैं, तो ये एडिपोस टिश्यू ही एनर्जी में कन्वर्ट होता है. इट इज फाउंड इन सोल पाम रीजन एज वेल एज अराउंड ऑर्गन्स लाइक द किडनी ऑल्सो. गॉट इट ऑल ऑफ यू? सो एडिपोस इज वेरी सिंपल, यू कैन राइट डाउन एंड विद अ वेरी नीट एंड क्लीन डायग्राम ऑल्सो यू कैन डू इट. एग्जाम में द डिस्टिंग्विश कैन बी आस्क्ड.